कहाँ से हो आप? यूपी सीतापुर। सीतापुर से हो? बस आगे जाके आपको लेफ्ट टर्न करना है ना, नो एंट्री जोन में मत जाना। आपके बनियान पहन के ये गाड़ी चला रहे हैं, इनका जुर्माना करवाओ। अगर गर्म लग रहा है तो गर्म लगवा, सेठ जी से बोलो एसी लगवाएं। अरे एसी नहीं है, गर्दन नहीं रख रहा है ना, दर्द में दिखता है। बहुत तकलीफ़ें हैं यार, ड्राइवर की ज़िंदगी में बहुत तकलीफ़ें हैं। ये सेठ भाई लोग, आप लोग ध्यान दिया करो यार। अब गर्मी का सीज़न आ गया, अब तो लगवा लो एसी। हैं, इनको डर है, सेठ लोगों को डर रहता है कि कहीं ये बढ़िया बंद गाड़ी में ना सोए, आराम कर।